दोस्तों, ये LML की जो क्लच की कटोरी होती है वो है, और ये दूसरा पार्ट है LML का। तो हम इसका फिटिंग सीखे। सबसे पहले इस तरीके से कटोरियाँ जो जितने भी आठ है तो वो सब डाल देने की है, अच्छे से साफ करके। और इसके ऊपर ये वाली स्प्रिंग लगेगी, जो सभी स्प्रिंग सेम ही है। आप ये इसको जिधर चाहते हैं उधर लगा सकते हैं। और बाइक से ये क्लच अलग आती है, और इसमें हम बजाज की जो राव करके स्कूटर आती थी उसकी क्लच प्लेट यूज करेंगे। उसके ऊपर ये प्लेट लगेगी जो चक्कर उसमें दिखाई दे रहे हैं, और उसमें स्प्रिंगे मैच होनी चाहिए। और जो मार्किंग का होल है उसको सेम करके लगाना पड़ेगा, तब जाके फिट होगा, वरना स्प्रिंगे साइड में ही रहेगी। तो नीचे भी कटोरा में वो एक होल था और ऊपर भी होल थे, तो हमने मैच करके लगा दिया। अभी ये स्प्रिंग गिर गई है तो इसको वापस से लगाकर इस तरीके से लगा देते हैं। और इसको प्रेस करना पड़ता है नट लगा के, या इसका प्रेशर पूरा रहता है। तो हमको ये काम ज़्यादा नहीं होता है, तो हमने नट से ही काम चला लिया है। बड़ा नट लेके ऊपर से टाइट कर दिया है पूरा नीचे डालकर। तो इसकी स्प्रिंग ये दब गई है। अब हम जैसे चाहे वैसे क्लच प्लेट डाल सकते हैं आसानी से। तो इसके ऊपर ये वाली गरारे लगेगी जो चक्कर वाली है वो, और ये फ्री रहनी चाहिए, देख सकते हो आप। ये बजाज की राव की क्लच प्लेटें हैं। इसकी हमें स्पेशल क्लच प्लेट नहीं मिली, ये सेम ही आती है, तो हम इसका यूज करेंगे। और जो दो क्लच प्लेटें सेम है, दो साइड लीडर वाली, वो नीचे लगेगी। और एक क्लच प्लेट है, एक साइड लीडर है और एक साइड प्लेट है लेदर बिना लेदर की, वो सबसे ऊपर लगेगी। तो एक क्लच प्लेट और एक प्रेशर प्लेट लगा दी है हमने, और ये वाली प्लेट सबसे ऊपर लगेगी और ये वाली बीच में लगेगी, और उसके ऊपर एक प्रेशर प्लेट आएगी। इसको अच्छे से बिठाना पड़ता है। तो ये लास्ट वाली प्लेट है, उसको लगाकर इस तरीके से लेदर का हिस्सा अंदर जाएगा, और ये खांच भी बनी हुई है, तो लगाकर ऊपर से एक लॉक लगाना रहता है। तो इसको थोड़ा दिक्कत करेगा क्योंकि दोनों साइड से खांचे हैं, तो सीधा करके ही बिठाना पड़ेगा। तो मैं बिठा कर ले लेता हूँ अभी। तो आप देख सकते हो कि ये प्लेट हमने बिठा दी है, और इसके ऊपर ये लॉक आएगा। और जो खांचे बने हुए हैं इसमें फंसेगा अंदर में इस तरीके से, और आसानी से फंस जाता है, इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये लॉक अभी फंस चुका है, और सभी साइड से चेक कर लो आप कि कहीं से बाहर ना निकला हो। और अभी हम इसको खोल देंगे, जो नट लगाया था हमने उसको। तो अभी हम इसका टाइमिंग और क्लच की फिटिंग करेंगे क्लच की साइड में। तो सबसे पहले मैंने इधर एक बड़ा वॉशर लगा दिया है और एक गरारे लगा दी है। उसके ऊपर दूसरा एक वॉशर लगेगा, और उसके ऊपर जो क्लच का हमने फिटिंग किया था वो वाला पोर्शन लगेगा। तो अभी मैं टाइमिंग के चक्कर के बारे में दिखा देता हूँ कि जो आगे लगता है टाइमिंग चेंज जहाँ बचती है उधर, तो एक टेढ़ा वॉशर रहेगा और एक सीधा वॉशर रहेगा। तो टेढ़े वॉशर को नीचे डाल के उसके ऊपर एक सीधा वॉशर डाल दो,
और उसके बाद एक ये वाली गरारी लगेगी, और गरारी में भी मार्किंग है। और जो ऑयल पंप को भी ये घुमाएगी, जो बड़ी गरारी है वो, और छोटी गरारी में चेन फंसती है। तो ये मार्किंग अभी बना हुआ है, लेकिन जैसे जैसे क्रैंक घूमेगा वो मार्किंग घूमता ही रहेगा, सेम में नहीं रहेगा कि मार्किंग में टाइमिंग में ही रहेगा, ऐसा नहीं है। तो आपको टाइमिंग लेने के लिए मैं अभी आपको बाद में दिखा देता हूँ कि क्या क्या टाइमिंग लेना पड़ता है। तो अभी मैंने टाइमिंग में ही बिठाया है, लेकिन इसकी कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और ऑयल पंप को भी अच्छे से बिठा दिया है। इसके ऊपर एक वॉशर लगाकर उसके ऊपर एक सर्किट वाला रोड लॉक रहता है, तो उसको हम लगा देंगे। कैमरे का थोड़ा फोकस हट गया है तो वीडियो अच्छी नहीं बन पा रही दोस्तों, सॉरी। तो अभी मैंने टाइमिंग लगा कर ले लिया है। तो जो ऊपर के चक्कर में एक मार्क बना हुआ है, लंबी लाइन बनी हुई है, उसको ऊपर की साइड में रखने का, जो हमने रॉकर के पिन डाली थी उसके ऊपर एक पत्ती लगती है, उसके बोल्ट के सामने, बीच में बोल्ट लगता है, उसके सामने रखने का है। और जो क्रैंक की ये वाली जो क्लच की क्वार्टर पिन है उसको हेड के सामने रखने की, सेंटर में 90 डिग्री पे। तो ये टाइमिंग अभी कंप्लीट आ जाएगा इस तरीके से। आप चाहो तो मैग्नेट साइड से भी ले सकते हो। तो मैग्नेट में एक मार्क बना हुआ होता है, उसको आप सामने की तरफ रख सकते हो। तो अभी मैंने मैग्नेट नहीं लगाया है, तो मैं इधर से ही टाइमिंग ले लेता हूँ। और ये दूसरा पार्ट है, पहले पार्ट का आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उधर जाके आप देख सकते हो। और ऐसी जानकारी आपको यूट्यूब में कहीं पर भी नहीं मिलने वाली है। तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। और ये हमने टाइमिंग चेन का टेस्टर डाला है एक्टिवा का। एक्टिवा के जितने भी मॉडल आते हैं इसमें यही टाइमिंग चेन का टेस्टर लगता है। तो इसका नहीं मिला तो हमने टाइमिंग चेन का टेस्टर एक्टिवा वाला डाला है। तो हमने अभी ये क्लच का फिटिंग कर दिया है, और उसके ऊपर एक 14 नंबर का नट लगेगा, ये वाला। तो इसको हम अच्छे से टाइट करके ले लेते हैं। तो अभी ये टाइट हो चुका है, और इसके ऊपर एक पट्टी लगेगी, ये वाला वॉशर टाइप का। तो इसको लगाने के लिए बहुत ही आसानी है, और इस तरीके से लगाकर आप आगे का हिस्सा नीचे कर सकते हो। बड़ा होल से नीचे करने का है वायर, और ये आसानी से बैठ जाएगा। आप देख सकते हो कितनी आसानी से बैठ गया। तो अभी खोलने के लिए भी वही तरीका है कि ऊपर का जो बड़ा होल है उधर पेचकस डाल के वायर को नीचे करो और इसको उठा लो तो निकल जाएगा। तो अभी हमारा क्लच का फिटिंग हो चुका है, और इसके ऊपर हमने पैकिंग डालेंगे, और ये वाला बूस्ट लगेगा उसके ऊपर, जो हमें चैम्बर में लगा कर लेना पड़ता है, वरना इधर से इधर उधर हो जाएगा घूम, तो इंजन में जाके फंस जाएगा तो दिक्कत करेगा। तो मैं इसको चैम्बर में